गाइस, आपका ब्लूटूथ में ये साइड आवाज़ आ रहा है तो देख लीजिएगा। ये सेटिंग करके अगर आपका ब्लूटूथ सही भी हो सकता है, आपका ब्लूटूथ खराब भी हो सकता है। एक बार ये बड़ा चेक कर लीजिएगा, इससे आपका प्रॉब्लम अगर मोबाइल का सेटिंग गड़बड़ रहेगा तो इससे ठीक हो सकता है। ठीक है, अगर नहीं हुआ तो समझ लीजिएगा कि आपका ब्लूटूथ खराब है। ठीक है, तो ये वाला है ऑडियो बैलेंस जो है वो लेफ्ट या राइट रहेगा तो एक ही साइड रहेगा। ठीक है ना, इसलिए आपको इसको बीच में रखना है और उसके बाद हो जाए तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो समझ लीजिएगा कि आप लोग का ब्लूटूथ खराब है। समझे? और ये लेफ्ट राइट है ना, ये मतलब ब्लूटूथ का जो है मतलब एक ही साइड आवाज़ आएगा। ठीक है, लेफ्ट या राइट रहेगा, लेफ्ट में लेफ्ट आवाज़, राइट में राइट आवाज़ रहेगा। तो एक बार चेक कर लेना। और मोनो ऑडियो है, मोनो ऑडियो तो ये भी अच्छा सेटिंग है, इससे आपका ब्लूटूथ का आवाज़ क्वालिटी चेंज होगा। थैंक यू। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़।